हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये सुजुकी कंपनी की गाड़ी है, वैगन आर। इसका फ्रंट टायर बैठा हुआ है। इसका स्टेपनी कैसे चेंज किया जाता है ये चीज़ बताते हैं। पहले इसका व्हील कैप निकालेंगे। इसका व्हील कैप निकल गया है और इसमें 3 टूल्स देता है। यही 3 टूल्स देता है। पहले 19 नंबर रिंच से नट को ढीला कर लेंगे। नट ढीला हो गया है। चक्का खोलने से पहले गाड़ी में ओट लगाना कभी नहीं भूलना, इससे गाड़ी आपका नहीं डूबेगा। जग इसी जगह लगता है। बस इसको आसानी से फंसा लीजिएगा। अब इस तरीक़ा से घुमाइएगा, चक्का आपका उठने लगेगा। बस धीरे धीरे करके घुमाइएगा, आसानी से आपका चक्का उठ जाएगा। उठ गया चक्का। अब इसका चारों नट खोलेंगे, बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। चारों नट खुल गया है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। ये स्टेपनी है, चलिए इसको लगाते हैं। चारों बोल्ट को पहले फंसा लेंगे अच्छे से। धीरे धीरे करके चारों बोल्ट को अच्छे से फंसा लेंगे। उन्नीस नंबर इंच से कसेंगे, फंसाएंगे अच्छे से नट। जब भी फंसाएंगे सामना सामने। नट फंस गया है। अब जग को डाउन करेंगे फंसा के। खड़ा हो। जग गिर गया पूरा। अब इसका फाइनल टाइट करेंगे। जब भी टाइट करेंगे सामना सामने टाइट करेंगे। नट टाइट हो गया है। अब इसका व्हील कवर को जिस तरीका से खोले थे उसी तरीका से फिट कर लेंगे। आप बताइए मैं वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।